उनके बगल में एक आदमी है, सुनो कॉमेडी शो है, इधर आओ, मातम क्यों? और अजीब आदमी है, क्या गर्दन में गिलास फंसा लिया है? सेकंड लैंग्वेज। क्या क्या तुम उसके भाई हो, वो भी कुछ नहीं बोलता है। तुम लेकिन मास्क पहन के रहा करो, हम भ्रम में रहेंगे कि हंस रहा होगा। आप लोग झगड़ क्यों रहे हैं? दो जन अच्छा भला झगड़ा कर रहे। ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। मुझे पसंद है। नहीं ये नहीं खाऊंगा। मैं खाऊंगा। मैं ये नहीं खाऊंगा। मैं खाऊंगा। तुमने ब्रश नहीं किया। क्या हो रहा? क्या हो रहा? बोलो क्या हो रहा? पानी ला। बोलो बोलो पहले बोलो, तुम क्या हो रहा? तुम्हारे क्या हो रहा? बोलो, पूरा निकल को जाता। बोल। अमन Oh